रिलैक्स, सांस गहरी लो, छोड़ दो। ढीला छोड़ो शरीर। करवट लो, बस। यही भी दर्द होता है यहाँ से, दर्द यहाँ पर यहाँ यहाँ सर के नीचे लगा आगे तो बस उठ के बैठ। जब पहले पेट की बल लेटो बस ऐसे। और ठीक है, दोनों हाथ, एक हाथ नीचे कर लो, एक हाथ पकड़ लो अच्छे से। अच्छे से टाइट। ढीला छोड़ो गर्दन ऊपर। ढीला है बेटा। इलेक्ट्रिक वाली आएगी जैसे अपनी है उसी में आप कितनी फैन की लगा सकते हैं। ठीक लग रहा है? ये छोड़ो, धीरे छोड़ो हाथ। लेट जाए बस इसे। पेट के बल नहीं, पीठ के बल। केवल पीछे
न्यूट्रिशन की